السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون اس عظیم الشان کانفرنس کے صدر محترم فضیلۃ الشیخ عبدالسلام سلفی حفظہ اللہ امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام ائمہ مساجد و مدرسین دینی و ملی بھائیوں پردہ نشین خواتین اسلام آج کے اس عظیم الشان کانفرنس میں مجھے جو عنوان دیا گیا ہے وہ ہے تعلیم کی اہمیت اور ہمارا معاشرہ وقت بہت مختصر ہے اور اسی محدود وقت میں کچھ باتیں میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا محترم بھائیوں بغیر کسی تمہید کے سیدھے سیدھے میں اپنے موضوع پہ داخل ہوتا ہوں عنوان ہے تعلیم کی اہمیت آپ اچھی طرح جان لیں کہ یہ تعلیم ہر شخص کے لیے ایک بہت بڑی ضرورت ہے تعلیم ہی کے ذریعے سے ایک انسان صحیح اور غلط میں تمیز کر سکتا ہے تعلیم کے ذریعے سے ایک انسان حق اور باطل کو پہچان سکتا ہے محترم بھائیو اسلام نے تعلیم کی بہت زیادہ اہمیت بیان کی ہے تعلیم کی اہمیت کو قرآن مجید کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے اندر اس کو اجاگر کیا گیا ہے اللہ نے کہا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات کہ اہل علم کے درجات کو اللہ رب العالمین بلند کرتا ہے اور محترم بھائیوں آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کوئی دعا سکھلائی گئی اگر کسی چیز میں اضافے کی دعا سکھلائی گئی تو اللہ نے کیا کہا وَقُرْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا یہاں اللہ رب العالمین نے مال میں اضافے کی دعا دینار و درہم کے اضافے کی دعا اور اسی طریقے سے روپے اور پیسے میں اضافے کی دعا نہیں سکھلائی گئی بلکہ کیا کہا گیا وَقُرْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا کہ اپنے علم میں زیادتی کی دعا مانگو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھلائی گئی محترم بھائیو قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے کہ وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَّةً فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ آپ جان لیں کہ یہ آیت کریمہ جس کے میں نے تلاوت کی ہے یہ مدینہ کے اندر نازل ہوئی اور یہ آیت کریمہ اس وقت نازل ہوئی جب مدینہ کے اندر صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوے میں مشروف تھے غزوے کی تیاریاں چل رہی تھی اور اسی طریقے سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کا لشکر صبح و شام غزوے کے لیے مشرق کی طرف مغرب کی طرف روانہ ہو رہا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ترتیب دے رہے تھے یہ آیت کریمہ اس وقت اتری کہ فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ غزوے کی تیاری اور اسی طریقے سے اس میں مصروفیات اور
इसमें मशगूल होना ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन सहाबे किराम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो सुबह शाम इल्म हासिल करे, तालीम हासिल करे। आयत करीमा तालीम के सिलसिले में नाजिल हो रही है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया जा रहा है, आपको हुक्म मिल रहा है कि सहाबे किराम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए जिन्हें इल्म सीखना है, तालीम सीखना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा फलौला नफरा मिन कुल्ली फिरकतिन मिनहुम ताइफतुल लितफक्कहू फिद्दीन, कि तुम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो तालीम सीखे, इल्म सीखे, और इल्म सीख करके वो अपने घरों को वापस जाएं, इल्म सीख करके वो अपने बस्तियों की तरफ वापस जाएं, ताकि लोगों को आखिरत के ताल्लुक से, जन्नत और जहन्नम के ताल्लुक से ये सारी बातें बता सके, लअल्लहुम यहज़रून, ताकि लोग इस चीज से डर सके। मेरे भाइयों, तो ये है तालीम की अहमियत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने के अंदर हैं और इसी तरीके से कुरान करीम की आयत करीमा के जरिए से इल्म नाजिल हो रहा है। मुहर्रमात क्या है, हलाल क्या है, हराम क्या है, नमाज क्या है, नमाज के तरीके क्या है, जकात क्या है, जकात किन पर फर्ज है, हज क्या है, हज के तरीके क्या हैं, हज कैसे अदा करना है, निकाह के मसाइल क्या हैं, तलाक और खुला की पेचीदगी क्या है, खरीदो फरोख्त के मसाइल क्या हैं, ये शरई इल्म है। और मदीना के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, वही की शक्ल में यह सारा इल्म नाजिल हो रहा था। मेरे भाइयों, इल्म की बहुत ज्यादा अहमियत है। और आप जान लें कि कुरान मजीद की जब पहली वही आई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़ के जरिए जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाया गया, आपके सर पर नबूवत का ताज रखा गया, जिब्रील अलैहि सलाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पहली मुलाकात की, उस मुलाकात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो आयतें उतरी थी, जो 5 आयतें उतरी थी, उसमें इल्म के ताल्लुक से बात कही गई थी। और एक बात आप जान लें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो ये कहा, अल्लमल इंसान मा लम यालम, इंसान को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो चीजें सिखलाई जो नहीं जानता था। यहां पर आप गौर करें कि यहां पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लमल इंसान कहा, अल्लमर रिजाल नहीं कहा, कि मर्दों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इल्म सिखाया। यानी तालीम सबका हक है, हर इंसान का हक है, तालीम हर मर्द का हक है, तालीम हर औरत का हक है, तालीम हर जवान का हक है, तालीम हर बूढ़े का हक है, और इसी तरीके से तालीम हर बच्चे का हक है। यहां पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लमल इंसान कहा। मोहतरम भाइयों, तो कहना यह है कि यहां पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तालीम के ताल्लुक से, तालीम के सीखने के ताल्लुक से, इल्म के ताल्लुक से अगर मर्दों को खिताब किया गया, तो वहीं पर औरतों को भी खिताब किया गया है। हम इस कॉन्फ्रेंस के अंदर हमारी माएँ और बहनें बहुत ज्यादा कसीर तादाद में तशरीफ फरमा है, मैं उनसे भी मुखातब होना चाहता हूँ। मेरी माँ और बहनों, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और इसी तरीके से शरीयत इस्लामिया ने आपको इस मामले में कितनी अहमियत दी है। तालीम सीखने के लिए आपको तवील इंतजार नहीं करना पड़ा है। और इसी तरीके से जब मर्दों को तालीम सीखने का हुक्म दिया गया, तो वहीं पर औरतों के ताल्लुक से भी उनको भी हुक्म दिया गया है। और एक बात आप याद जान ले कि मेरे भाइयों, मेरा जो उनवान है कि तालीम की अहमियत और हमारा माशरा, तो जिस माशरे के अंदर अगर औरत तालीम याफ्ता ना हो, वो माशरा महज्जब माशरा नहीं बन सकता है। जिस माशरे के अंदर औरत तालीम याफ्ता ना हो, वो माशरा मिसाली माशरा नहीं बन सकता है। जिस माशरे के अंदर औरत तालीम याफ्ता ना हो, उस माशरे मुआशरत मिसाली नहीं बन सकता। जिस माशरे, जिस खानदान के अंदर औरत तालीम याफ्ता ना हो, वो खानदान मिसाली नहीं बन सकता, वो घर मिसाल नहीं बन सकता, वो घर बर्बाद हो जाएगा। जिस घर के अंदर औरत तालीम याफ्ता ना हो, वही खानदान संवरता है, वही माशरा संवरता है, वही घर संवरता है, जिस घर के अंदर, जिस माशरे के अंदर अब मर्दों के साथ साथ औरत भी तालीम याफ्ता हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों के साथ साथ औरतों का भी तालीम के सिलसिले में ख्याल रखा करते थे। आप देखिए, ईद का मौका है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों को खिताब कर रहे हैं। मर्दों को खिताब करने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के पास भी गए, आपने उन्हें भी खिताब किया। आपने कहा, या माशर निशा इस्तसद्दकना वलो मिन हुलियकुन्ना फइन्नी उरीतुकुन्ना अक्सर मिन अहलिन नार वकुलना बिमन या रसूल अल्लाह قال تكسرن اللعن وتكفرن العشير, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को, खवातीन को मुखातब करते हुए कहा कि ए खवातीन,
तुम सदका करो सदका करो, इसलिए कि तुम सबसे ज्यादा जहन्नम के अंदर जाओगी। औरतों ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारी वो कौन सी ऐसी कमजोरी है, आखिर क्या मामला है कि मर्दों के मुकाबले में हम ज्यादा जहन्नम के अंदर दाखिल होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम्हारी जो सबसे बड़ी कमजोरी ये है वो ये कि तुक्सिरनल्लाना, तुम बात बात पर लानो तान करती हो, तुम बात बात पर लानो तान करती हो, और इसी तरीके से तुम अपने शौहरों की नाफरमानी करती हो। एक हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी वजाहत की कि अगर शौहर जिंदगी भर अपनी औरत के साथ एहसान का मामला करता रहे, लेकिन कहीं एक दफा भी अगर कोई चूक हो जाए तो वो फौरन कह देती है कि मैंने तुम्हारे अंदर कोई खैर ही नहीं देखा, या इस तरह से आप समझ ले कि वो ये कहती है कि जब से मैं इस घर के अंदर आई हूं मैंने चैन और सुकून पाया ही नहीं है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ऐ औरतों की जमात, तुम सदका किया करो, और इसी तरीके से तुम्हारी इस दो कमजोरी की वजह से तुम जहन्नम में ज्यादा होगी। कहना यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह से मर्दों को तालीम दिया करते थे, उसी तरीके से औरतों को भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम दी है। यहां तक कि मामला यह हुआ कि औरतों के अंदर दिलचस्पी पैदा हुई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरा मदीना के अंदर थे और कुरान करीम की आयत करीमा का नुजूल हो रहा था, इल्म उतर रहा था, तो उस वक्त मदीना के अंदर एक इल्म की तहरीक शुरू हो गई। लोग सीखने लगे, मर्द हजरात भी इल्म सीखने लगे, तालीम सीखने लगे, औरतें भी सीखने लगी, और इसी तरीके से एक अच्छा माहौल बन गया। यहां तक कि औरतों के अंदर एक ऐसा जज्बा पैदा हुआ, औरतों के अंदर ऐसा जज्बा पैदा हुआ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जज्बे को, उनके शौक को देखते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें मस्जिदों से जोड़ दिया, खवातीन को मस्जिद से जोड़ा। यहां तक कि औरतें, उस दौर की औरतें मस्जिद के अंदर इल्म सीखने आती थी, नमाज पढ़ने आता थी। यहां तक कि रिवायत के अंदर आता है कि औरतें वहां पर फर्ज नमाज के अलावा नवाफिल का भी एहतमाम करने के लिए मस्जिदों के अंदर आती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि मस्जिद के अंदर दो सुतून के अंत के दरमियान रस्सी बंधी हुई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये कैसी रस्सी है, ये किसने बांधा है? बताया गया कि ज़ैनब ने बांधी है। ज़ैनब का मामला ये है कि वो फराइज के अलावा नवाफिल का एहतमाम करने के लिए मस्जिद के अंदर आती है और लंबा लंबा क़याम करती है। जब वो थक जाती है तो इस रस्सी से टेक लगा लेती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ज़ैनब से कह दो, ज़ैनब से कहो कि अपने आप को वो मशक्कत में ना डाले, जितनी उनके पास उसअत है, जितनी उनके पास ताकत है, अपने उसअत और ताकत के मुताबिक वो नमाज पढ़ा करें। तो ये, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो औरतों को मस्जिद से जोड़ा है, ख़वातीन को मस्जिद से जोड़ा है, इसके पीछे यही हिकमत अमली है कि इसके ज़रिए से तालीम दी जाए, क्योंकि ये जो मस्जिदें हैं, ये मस्जिदें, यहाँ से तौहीद का इल्म दिया जाता है, रिसालत के ताल्लुक से बताया जाता है, आखिरत के ताल्लुक से बताया जाता है, नमाज और रोज़े के तरीके को बताया जाता है। मेरे भाइयों, तो ज़रूरत है इल्म सीखने के लिए, तालीम सीखने के लिए हमारी ख़वातीन को भी मस्जिद से जोड़ा जाए। यहाँ तक कि आप देखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दौर की वो ख़वातीन, उनका मामला ये था कि वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती हैं और कहती हैं कि या रसूल अल्लाह, ग़लबन अर-रिजाल, के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द तो हमसे आगे बढ़ गए, मर्द हमसे आगे बढ़ गए, वो मर्द जो आपके साथ बैठते हैं, ऐसे मर्द जो आपसे इल्म सीखते हैं, आपसे तालीम सीखते हैं, आपकी मजलिसों में बैठते हैं और आपसे मुस्तफीद होते हैं, हम तो इस चीज़ से महरूम हैं, हमारा क्या होगा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ठीक है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के घरों में से एक घर के अंदर मुंतखब किया, कहा कि हफ्ते में एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ जाते थे और औरतों को दर्स दिया करते थे, ये औरतों का शौक़ और उनके जज्बे को देख करके। यही नहीं, बल्कि बाज़ ख़वातीन ने तो ये भी एतराज़ कर दिया, बाज़ ख़वातीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आईं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि क़ुरान मजीद की जो आयत करीमा का नुज़ूल होता है उसमें सिर्फ मर्दों को क्यों ख़िताब किया जाता है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, यहाँ पर तो मर्द मुखातब हैं,
जबकि इस खिताब के अंदर औरतें भी शामिल हैं, लेकिन उनका जज्बा, उनका शौक देखिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन सातवें आसमान के ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस ख्वातीन की कद्र की और कुरान करीम की आयत करीमा का नुज़ूल किया, इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुमिनीन वल मुमिनात वल कानितीन वल कानितात वस सादिकीन वस सादिकात वस साबिरीन वस साबिरात वल खाशईन वल खाशियात वल मुतसद्दिकीन वल मुतसद्दिकात वस साइमीन वस साइमात वल हाफिज़ीन फुरूजहुम वल हाफिज़ात वल ज़ाकिरीन الله كثيرا والذاكرات اعد الله لهم مغفرة واجرا عظيما कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि बेशक मुसलमान मर्द मुसलमान औरतें, मोमिन मर्द मोमिना औरतें, सदका करने वाले मर्द सदका करने वाली औरतें, और रोजा रखने वाले मर्द रोजा रखने वाली औरतें, अपने शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले मर्द अपने शर्मगाहों की हिफाजत करने वाली औरतें, और अल्लाह रब्बुल आलमीन का जिक्र करने वाले मर्द अल्लाह रब्बुल आलमीन का जिक्र करने वाली औरतें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनके लिए अजर अजीम तैयार कर रखा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन औरतों का शौक देख करके, उनका जज्बा देख करके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके लिए आयत करीमा नाज़िल किया। मेरे भाइयों, तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने के अंदर जो तालीम का माहौल बनाया, जो तालीम का माहौल बनाया, लोग तालीम किस कदर सीखते थे, फिर उनके अंदर जज्बा पैदा होता था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिसों में आकर के, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैजियाब होते थे, मुस्तफीद होते थे। यहां तक कि आप देखें औरतों के अंदर, खास तौर से ख्वातीन के अंदर, जब कोई मसला कोई ज़रूरत होती थी या इसी तरीके से उनको कोई सवाल पूछना रहता था, अब अगर वो सवाल अगर शर्म व हया के ताल्लुक से होता था तो उनका सलीका देखिए, ये इल्म का नतीजा है, उनका सलीका देखिए कि किस सलीके से वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर के मसला पूछती थी, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन तक पहुंचने के लिए उन्हें वो मौका दिया था कि वो उनसे वो रसाई हासिल थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ख्वातीन आती थीं और इसी तरीके से कोई भी मसला होता था तो उसको दरियाफ्त करती थी, पूछती थी। कभी कभार ऐसा होता था कि जिन मसले का ताल्लुक शर्मो हया से होता था तो वो भी पूछे बगैर रह जाए, ऐसा नामुमकिन है। इसलिए कि अगर जिस मसले का ताल्लुक शर्मो हया से हो, अगर उसे ना पूछें तो शरीयत की बहुत सारी बातें हम तक नहीं पहुंचेंगी, लेकिन अगर शर्मो हया के ताल्लुक से, जिसका ताल्लुक है, अगर तालीम के नाम पर बिल्कुल पूरी वजाहत और सराहत के साथ पूछा जाए तो कहीं ऐसा ना हो कि शर्मो हया के तकाजे के खिलाफ बात हो जाए। आप उनका कुर्बान जाइए, उनका तरीके सवाल देखिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक खात आती है और क्या कहती है, या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन अल्लाह ला यस्तहि मिन अल हक, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हक बात कहने से नहीं शर्माता है। इससे पता चला कि वो सवाल, वो औरत जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने के लिए आई थी, उसका ताल्लुक शर्म और हया से था। वो पहले तमहीद देखिए कि किस कदर उस औरत ने, उस खातून ने तमहीद कैसी बांधी। ये तमहीद बांधने के बाद फिर उसने कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने एक सवाल पूछा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हमें ये बतलाइए कि जिस तरह से मर्दों को अगर एहतलाम हो जाए तो उन्हें गुस्ल की ज़रूरत पड़ती है, तो क्या औरत को भी एहतलाम हो जाए तो क्या उसे भी गुस्ल करना है। मेरे भाई, कहना यह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसी तालीम और तरबियत उनकी की, कि किस कदर वो कैसे सलीके के साथ, कैसे तरीके के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मसला पूछा करती थी। और आप देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहनत का नतीजा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इल्म और तालीम का जो माहौल बनाया था, अल्लाह अकबर, कि ख्वातीन, उस दौर की जो ख्वातीन थी वो इल्म के मैदान में और तालीम में इतना पुख्ता हो गई थी कि वो बड़े बड़े सहाबे किराम, वो जलीलुल कद्र उलमाए सहाबा, इल्म सहाबा उनको चैलेंज करने वाली थी। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मरतबा दर्स दे रहे थे, दर्स देने के दौरान उन्होंने कहा कि लान अल्लाहुल वाशिमात अल मुस्तौशिमात, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की लानत हो गोदने वाली पर और गोदवाने वाली पर। अब एक खातून उस मजलिस में खड़ी हो गई और उसने कहा कि ए अल्लाह, अब्दुल्लाह इब्ने मसूद, ये जो तुम बयान कर रहे हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गोदने और गोदवाने वाले पर लानत भेजी है, मैंने तो पूरा कुरान पढ़ डाला लेकिन कुरान के अंदर मुझे कोई ऐसी आयत नहीं मिली। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि है,
वो औरत कह रही है कि नहीं, अब उस औरत का इल्म देखिए कि उसने किस गहरी नजर से उसने कुरान मजीद को पढ़ा था, वो चैलेंज कर रही है। और अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ये उलमाए सहाबा में से जी इल्म सहाबी, उनसे चैलेंज कर रही है, कह रही है कि मैंने पूरा कुरान पढ़ डाला मगर मुझे ऐसी कोई आयत नहीं मिली। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते कि नहीं है। अब वो औरत अपनी जगह पर बिल्कुल सही है, इसलिए कि इस तरह की हकीकत में इस तरह की कोई आयत कुरान मजीद के अंदर नहीं है। फिर अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उस खातून से कहा कि क्या तुमने ये नहीं पढ़ा कि वमा आताकुमुर रसूल फखुजूहू वमा नहाकुम अन्हु फंतहू, कि रसूल जो तुम्हें दे दे तुम उसे ले लो और जिस चीज से मना करे तुम उसे रुक जाओ। उस खातून ने कहा कि हाँ ये बात तो है, ये तो मैंने पढ़ा है। तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो फॉलो करने के लिए कहा गया है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को जो लेने के लिए कहा गया है, ये अल्लाह ही का हुक्म है, तो रसूल की बात को लेना अल्लाह की बात को लेना है। तो उसने कहा कि नहीं, हदीस में मिलेगा। कहना यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की जो ख्वातीन थी इल्म के सिलसिले में, तालीम के सिलसिले में, उनके अंदर कितनी बेदारी थी और इसी तरीके से उन्होंने किस कदर इल्म सीखा कि उलमाए सहाबा को वो चैलेंज किया करती थी। मेरे भाइयों, मैं एक बात और कहूँगा कि तालीम के सिलसिले में आज हमारे यहाँ भी ज़रूरत है, आज हमारे यहाँ ज़रूरत है कि हम शरई इल्म हासिल करें। हाँ, दुनियावी तालीम हासिल करने के लिए, असरी उलूम हासिल करने के लिए कोई मना नहीं करता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो इल्म का नुज़ूल हो रहा था, शरई इल्म का नुज़ूल हो रहा था, तो असरी उलूम का भी नुज़ूल हो रहा था। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असरी उलूम के ताल्लुक से ज़िमनन बात की है, लेकिन हकीकी जो शरई इल्म है उसे हमें सीखना है। आज के माशरे में उसी की ज़रूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामला ये था कि वो अपने घर में और इसी तरीके से अपने मोहल्ले में मदीना के अंदर अंसार के साथ तालीम भी देते थे और इसी तरीके से तरबियत भी करते थे। तालीम और तरबियत ये दोनों लाजिम और मंजूम चीजें हैं। इसलिए मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप अपने घर में अपने बच्चों को और इसी तरीके से अपने घर की औरतों को और इसी तरीके से अपने घर की बेटियों को तालीम भी दिलाएं और उसके साथ साथ तरबियत भी करें। आज मामला यह है कि लाड के नाम पर, प्यार के नाम पर कितने वालिदैन ऐसे हैं कि अगर उन के बच्चे चाहे पढ़े या लिखे या ना लिखे, लेकिन अगर वो किसी चीज का डिमांड कर देते हैं, किसी चीज को मांग लेते हैं, तो वालिदैन उसको देना फर्ज समझते हैं कि मेरा बेटा है या मेरी बेटी है, उसने उस चीज को मांग लिया है तो ये चीज हमें देना ही देना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को देखिए, आप देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, आप उनसे कितना मोहब्बत करते थे। एक बाप अपनी बेटी से उतनी मोहब्बत नहीं कर सकता जितनी मोहब्बत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी हजरत फातिमा से करते थे। आपने कहा फातिमा तो बिज़ातु मिन्नी, फातिमा मेरे वजूद का हिस्सा है, फातिमा का रंज मेरा रंज है, फातिमा का गम मेरा गम है, फातिमा का आलम मेरा आलम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी से कितना मोहब्बत करते थे, लेकिन वही फातिमा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आती हैं, अपने हाथ को दिखलाती हैं, कहती हैं चक्की पीस पीस करके मेरे हाथ में छाले पड़ गए हैं, मैंने सुना है कि आपके पास कुछ गुलाम आए हुए हैं, उनमें से एक गुलाम मुझे दे दीजिए ताकि मेरे लिए कुछ राहत हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदल और इंसाफ देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया, कहा कि ये जो गुलाम मेरे पास आए हैं ये सुफा के जो तालिब इल्म हैं, जो इल्म हासिल कर रहे हैं, इनके लिए ज्यादा जरूरत है। और मैं तुम्हें एक नुस्खा बता देता हूं, तुम दिन भर मेहनत करती हो, चक्की पीसती हो, सोते वक्त 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 34 मरतबा अल्लाहु अकबर कह दिया करो, इस रूहानी जिक्र के जरिए से तुम्हारी जिस्म की तकलीफ दूर हो जाया करेगी। तो इस तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हजरत फातिमा से सबसे ज्यादा मोहब्बत करते थे, आप देखिए कि आज हम भी, हमारे घर में भी बेटियां हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारे दीन के सिलसिले में या शरीयत की मुखालिफत हो रही है कुछ नजर नहीं आता है। बस और बस सिर्फ और सिर्फ प्यार और लाड़ के नाम पर हम क्या क्या नहीं करते हैं और उसका बुरा नतीजा हमारे सामने आता है। जरूरत है इस बात की। वक्त बहुत मुख्तसर है, मेरा वक्त भी खत्म हो गया है और इसीलिए पूरे मौजू की वजाहत में नहीं कर सका। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करता हूं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को इल्म सीखने, तालीम सीखने की तौफीक अता फरमाए और जब तक तू हमें दुनिया के अंदर जिंदा रख, ईमान और इस्लाम पर जिंदा रख। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।